तो हेलो गाइस, ये है टीपी ट्रूप्स का ब्लूटूथ स्पीकर कम एफएम रेडियो। इसमें आप देख सकते हो क्या क्या है। ये इसका बैक यहाँ पे लगता है। ये इसका फ्रंट ग्रिल है। ये पीछे फ्रंट साइड लगती है और ये है इसकी बैटरी, ये यहाँ पे बैठती है। तो इस तरह का ये ब्लूटूथ स्पीकर है। चाइनीज़ ये यहाँ पे आप देख सकते हो बोर्ड है। 180 रुपये का ये ब्लूटूथ स्पीकर है।